फिर वही बादशाह था कि जिसने ये बात सुनी ना उसके रोंगटे खड़े हो गए फिर वही बादशाह सब कुछ छोड़ छाड़ के हर चीज़ ख़त्म करके अल्लाह वाला बन गया एक वक्त था कि उसके सोने से पहले उसके बिस्तर पर मन फूल बिछाए जाते थे लेकिन जब वो अल्लाह वाला बना जब उसने अल्लाह की बारगाह में सरबस हुआ माफ़ी मांगी तोबा की इस्तेफार किया जब अल्लाह की मोहब्बत नसीब हुई तो क्या हुआ कि वही बादशाह था कि आज उसकी हालत ये थी कि दरिया के किनारे बैठा हुआ है फटे पुराने कपड़े गए और ऐसी हालत है कि अपनी गुदड़ी जो है ना वो खुद सिलाई कर रहा है अपनी गुदड़ी खुद सिलाई कर रहा है ये फ़कीरों का लिबास होता है खैर आज तो नहीं रहा ये भी पहले होता था तो वो अपनी गुदड़ी भी खुद सिलाई कर रहे हैं ये हालत आन को अच्छी तो उस बादशाह के मामू जान का वहाँ से गुजर हुआ उन्होंने देखा कि मेरा भांजा जो है ना इस वक्त बड़ी मुशक्त में गया तो उसके पास गए के बोला कि इब्राहिम, आज भी दादो तख्त तेरा इंतज़ार कर रहा है ये कौन सी जिंदगी इख्तियार कर लिया तूने ये सब कुछ चल वापस अपनी वही बादशाह न जिंदगी गुजार तेरा आज भी इंतजार कर रही है। तुझे क्या पढ़िए कि तूने हर चीज़ छोड़ छाड़ के जनाब तू पता नहीं किन चक्करों में पड़ गया फिर वही जो हज़रत सुल्तान इब्राहिम बिन अदहम जो पहले बादशाह थे वो जिस सही सुई से अपना गुदड़ी सिलाई कर रहे थे वो सुई पकड़ी और दरिया में फेंक दी वो सुई पकड़ी दरिया में फेंक दी फिर हुक्म दिया कि ऐ मछली मैं तुम्हें अल्लाह के हुक्म से हुक्म देता हूँ कि मेरी सुई जो मैंने फेंकी है वो मुझे वापस ला के दो ठीक है ये हिकायत के अल्फाज हैं कि दरिया में मछलियाँ जितना ना वो अपने मुँह में ना सोने की सुइयाँ लेकर आ गई ऐसे मुँह बाहर निकाले तो फिर वो बादशाह जो थे वो तो पहले ये सारी चीज़ें तर्क कर चुके थे वो कहने के नहीं जो मेरी सुई थी ना वो मुझे ला कर दो फिर एक छोटी सी मछली निकली उसके मुंह में वो सुई थी आपने वो सुई पकड़ी और अपने मामू जान को मुखातब होकर कहने लगे क्या कह मामू जान बताएँ जिंदगी वो अच्छी थी थी ये अच्छी है पहले तो मेरी बादशाहत होती थी सिर्फ इंसानों पर वो भी तब तक जब मैं दरबार में बैठता था पत्नी मेरे पीछे क्या करते होंगे मेरे साथ पत्नी इज्जत करते भी थे नहीं करते गालियाँ देते होंगे लेकिन ये देखे जब मैंने अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द किया जब मैं अल्लाह वाला बना आज मेरे इंसानों पे क्या आज तो मेरी हैवानों पर भी हुकूमत चल रही गया आज तो मेरी हैवानों पर भी हुकूमत चल रही गई तो मेरे भाइयों असद मकसद यही है जब आप अपने आप को अल्लाह हरबुलज़्त के सपुर्द कर रखे जब आप हर चीज़ ख़त्म करके जब राज़ की गोई है खालिक भी वही है जब ये बात हमें समझ आ जाएगी कि उसी ने देना जो कुछ देना है ख़त्म हर चीज जब आज़ान की आवाज़ आए कारोबार बंद फिर मस्जिद में जाना है फिर रब के हुजूर हाजिर होना है शुक्र अदा करना है कैबारी ताला तूने आज हमें अपने दर पर आने की तौफीक दी है राज़िक वही है जो मर्जी कर लो जो हमारे नसीब में लिखा हुआ है वो एक दिन का जितना है वो हमें मिलेगा हम जो मर्जी कर ले ना उससे ज़्यादा मिलेगा ना उससे कम मिलेगा तो अपनी ज़िंदगी का मकसद जो है ना वो समझे वमा इंसा इल्ला लियाबुदून जिंदगी का मकसद इबादत करना है अपने आप को रब के सुपुर्द कर दो फिर देखो होता क्या क्या है